काफ़ी समय पहले मैंने एक नेबुलाइज़र का ये वाले नेबुलाइज़र का रिव्यू किया था जो काफ़ी लोगों ने पसंद किया। अब क्योंकि ये एक बहुत काम की चीज़ है, हर घर में होनी भी चाहिए। अब यहाँ पे मेरे पास में एक और नेबुलाइज़र है जो कि है अगारो की तरफ से। नेबुलाइज़र का यूज़ बहुत ही कॉमन है आज की डेट में और नेबुलाइज़र से फ़ायदे भी बहुत हैं। अब सर्दी हो, जुकाम हो, खांसी हो, तभी भी ये चीज़ें रिकमेंड की जाती हैं और ऊपर से जो भी अस्थमा के पेशेंट्स हैं उनके लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। फिलहाल का जिस तरह से मौसम चल रहा है इस समय तो ये बहुत ही ज़रूरत की चीज़ है। तो आइए फिर करते हैं इस अगारो के नेबुलाइज़र की अनबॉक्सिंग और देखते हैं कैसा है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा इसका डिटेल फंक्शन, इसके बारे में, इसके जो फीचर्स हैं वो भी बताने वाला हूँ, किस तरह से आप इसे यूज़ कर सकते हैं, किस किस के लिए ये फ़ायदेमंद है वो भी बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ मिलने वाली है। बीआर टेक में आपका स्वागत है और आज इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए क्योंकि एक तो ये गैजेट बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है और इंडिया का ये जो ब्रांड है सबसे कम रेट पे आपको ये नेबुलाइज़र मिलता है। अब सबसे पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और इसके कुछ मेन फीचर्स के बारे में बात करते हैं। ये अगारो का नेबुलाइज़र है, इसका मॉडल है NB22। इसकी कीमत जो है वो तकरीबन आपको पड़ेगी 915 रुपये के आसपास। ऑब्वियसली प्राइस थोड़ा चेंज हो सकता है। बॉक्स पे इसकी स्पेसिफिकेशन है जिसके बारे में मैं आपको अभी और डिटेल में बताने वाला हूँ, इसका कंप्लीट यूजेज भी बताने वाला हूँ। ये प्रोडक्ट फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे अवेलेबल है। फिलहाल में मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया है अगर आप इसे परचेज करना चाहें तो। अब देखते हैं इसके मेन फीचर्स। सबसे पहले इसको अनबॉक्स करते हैं। यहाँ पे नेबुलाइज़र है और इसके साथ में इसकी ये जो किट मिली है इसमें क्या क्या हमको मिलता है। तो इस प्रोडक्ट में आपको 1 साल की वारंटी मिल जाएगी, प्लस इसमें आपको 5 एयर फिल्टर्स भी मिल जाएंगे। अब एयर फिल्टर्स जो हैं उनको आपको जल्दी से रिप्लेस नहीं करना पड़ता और यहाँ पे ये जो किट दे रखी है इसके अंदर में है सारी वो चीज़ें जो आपके काम आने वाली है इस नेबुलाइज़र को यूज़ करते हुए। तो अभी मैं आपको एक एक करके सारी चीज़ों के बारे में बताऊँगा और फिर बाद में इसे यूज़ करके भी दिखाऊँगा। एक चाइल्ड मास्क है और एक अडल्ट मास्क है, यानी बच्चों के लिए और बड़ों के लिए, दोनों के लिए ही यहाँ पर डिफरेंट मास्क दिए हुए हैं। ये है नेबुलाइज़र ट्यूब और उसके बाद में ये नेबुलाइज़र कप मिला हुआ है जिसमें हमारी पड़ती है मेडिसिन। मेडिसिन कौन सी पड़ती है उसके बारे में आपको थोड़ी जानकारी मैं आपको आगे इस वीडियो में देने वाला हूँ और इसको यूज़ किस तरह करना है वो भी आपको पूरा एक डेमो में यहाँ पे वीडियो में देने वाला हूँ। अब अगर आपको मास्क यूज़ नहीं करना है तो ये माउथ पीस भी जो है इसी के साथ में मिलता है। वैसे तो मैं इस प्रोडक्ट को आपको पूरा रिव्यू करके दिखा रहा हूँ तो मैं इसके बारे में आपको एक एक चीज़ बताऊंगा, लेकिन अगर आप चाहें तो इसकी यूज़र मैनुअल भी पढ़ सकते हैं अगर आप इसे खरीदते हैं तो। और डिस्क्रिप्शन में भी मैंने इसके जो है स्पेसिफिकेशंस मेंशन कर दिए हैं। 60 dB तक का नॉइस लेवल यहाँ पे मिलता है जो कि बहुत सही है, यानी कि ज़्यादा नॉइस आपको नहीं मिलने वाली। उसके अलावा जो मेडिटेशन वाला कप है उसमें 6 ml तक का आप लिक्विड डाल सकते हैं, जो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ आगे इस वीडियो में। इसके अलावा जो यहाँ पे आप इसको वर्किंग प्रेशर की बात करें तो वो मिनिमम 10 psi और मैक्सिमम 40 psi तक मिलेगा। यहाँ पे पावर ऑन ऑफ का स्विच है और यहाँ पे जितनी भी एयर कंप्रेस होगी वो एयर फिल्टर के थ्रू आपको मिलने वाली, यानी कि एयर क्लीन मिलने वाली है। तो चलिए अब इसको यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे एयर फिल्टर है, यहाँ पे लगता है एयर फिल्टर जो कि जब बहुत ज़्यादा गंदा हो जाएगा तो आप उसे रिप्लेस कर सकते हैं। 5 एयर फिल्टर साथ में ही दे रखे हैं जिनकी जल्दी से आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो काफ़ी लॉन्ग टर्म तो है यहाँ पे ये यूज़ होगा। यहाँ पे लगेगा इसका नेबुलाइजिंग वाला जो है पाइप लगेगा, क्योंकि जितनी भी एयर कंप्रेस होगी वो इसी पाइप के ज़रिए नेबुलाइज़र कब तक आएगी। अब जिनको भी खांसी, जुकाम इस तरह की शिकायत ज़्यादा रहती है या लंग्स में थोड़ी बहुत शिकायत रहती है, थोड़ी बहुत, ऑब्वियसली आपको डॉक्टर को कंसल्ट तो करना ही पड़ेगा। मैक्सिमम डॉक्टर्स आजकल नेबुलाइज़र यूज़ करने के लिए कहते हैं। एस्थमा के पेशेंट्स भी इसको यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे इस तरह से आपको इस पाइप को लगाना है और यहाँ पे पड़ती है मेडिसिन। मेडिसिन मेरे पास में है। मेडिसिन आप जब भी लेते हैं तो डॉक्टर से पूछ के ले सकते हैं, उनको कहा जाता है रेस्प्यूल्स। तो वो रेस्प्यूल्स 30, 50, 60 इस तरह से अलग अलग रेट्स के मिलते हैं। बच्चों के लिए ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। जहाँ पे पोल्यूशन हो चुका है आजकल बहुत ज़्यादा, बहुत सारी बीमारियाँ जो लग रही हैं वो कफ से रिलेटेड है, सर्दी से रिलेटेड है, वहाँ पे इस तरह की नेबुलाइजिंग मशीन अगर आपके घर में है तो काफ़ी यूज़फुल हो सकती है। बच्चों के लिए भी अच्छी है, बड़ों के लिए भी अच्छी है। तो यहाँ पे जो भी रेस्प्यूल आप यूज़ करते हैं उसे डॉक्टर से पूछ के यूज़ कीजिए। इस तरह से आपको ये लिक्विड इसमें डालना है। मैक्सिमम 6 ml तक का जो लिक्विड है आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जो रेस्प्यूल्स मिलते हैं ये 2 से 3 ml के होते हैं और इसको आप इसमें ईजिली ऐसे डाल सकते हैं। इसे डालने के बाद में आपको बस कंप्रेसर को जो है स्विच ऑन करना है पावर प्लग करने के बाद में, और उसके बाद यहाँ से जो है ऊपर से स्टीम निकलती है। अब इस स्टीम को आप चाहें तो मास्क के थ्रू भी आप जो है अपने फेस पे लगा सकते हैं, इनहेल कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और माउथ पीस के ज़रिए डायरेक्ट इसको मुंह पे भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको सिंपल सी बात है जो आप समझ सकते हैं कि आपको एक तरीके से स्टीम मिलने वाली है
अब ये स्टीम बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होती, ये सिर्फ एक कंप्रेस्ड स्टीम होती है। जो लिक्विड है वो स्टीम के ज़रिए ऊपर आता है, नीचे से निकलती है एयर। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरह से स्टीम पास हो रही है। तो इस तरह से ये स्टीम जो है इसको इनहेल भी कर सकते हैं। तो जब भी आप लिक्विड जो भी यूज़ करेंगे नेबुलाइज़र में, वो डॉक्टर से पूछ के यूज़ कीजिए, क्योंकि हर इंसान का अलग अलग शरीर होता है, हर इंसान की अलग अलग तरह की जो है स्टाइल होता है लिविंग का। तो उस हिसाब से जिसको जो भी शिकायत है, अगर डॉक्टर आपको नेबुलाइज़र यूज़ करने के लिए कहते हैं तो आप नेबुलाइज़र ये वाला ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एक बहुत बढ़िया प्रोडक्ट और बहुत किफ़ायती दाम पे आपको मिल जाएगा। मास्क लगा के यूज़ कर सकते हैं, माउथ पीस लगा के यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो लिक्विड आपने यूज़ करना है उसको आप अपनी मर्जी से यूज़ मत कीजिएगा, उसको आप डॉक्टर से पूछ के ही यूज़ कीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए इस तरह से जो है स्टीम निकलती है, और नॉइस लेवल आपको मैं अच्छे से सुना रहा हूँ शांति में कितना मिल रहा है, लेकिन रियल टाइम यूजेज में आपको किसी भी तरह से बहुत ज़्यादा हाई नॉइस यहाँ पे नहीं मिलने वाली। तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है और काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है। बेस्ट रहेगी हर घर के लिए अगर आप इसे लेना चाहें तो जिन्हें नेबुलाइज़र के बारे में पता है और नया नेबुलाइज़र लेने का सोच रहे हैं, इसको ले सकते हैं। यूज़ करने के बाद में आप चाहें तो इसको वॉश भी कर सकते हैं। आप इसको नेबुलाइजिंग मशीन से जो है इसको आप हटा के, ज़्यादा गंदा हो जाता है तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अलग अलग लोग इसको यूज़ करते हैं, तो भी रिकमेंडेड यही है कि आप इसको क्लीन करें। आप इसे कपड़े से भी साफ़ कर सकते हैं और चाहें तो इसको पानी से भी वॉश कर सकते हैं, तो उसमें आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं मिलने वाली, और ये रीयूज़ के लिए तैयार। यहाँ पे मैंने जो रेसिपीज यूज़ किए थे इस नेबुलाइज़र में वो सिप्ला वाले हैं, और ये वाले डॉक्टर रिकमेंडेड हैं बच्चों के लिए। तो जैसा मैंने कहा, आप जो भी लिक्विड यूज़ करते हैं वो डॉक्टर से पूछ के यूज़ कीजिएगा इस नेबुलाइज़र के अंदर। तो आज मैंने आपको काफ़ी फ़ायदेमंद चीज़ दिखाई है जो हर घर में इस्तेमाल आप कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिए। खरीदना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में एक और गैजेट के साथ।